نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے جمعہ کی عشاء کی اس نشست میں ہفتے وار امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی کیمیائے سعادت کا درس چل رہا ہے. اس کتاب کا چھٹا اصول ہے بخل اور سخاوت کی تدابیر کے بارے میں. گزشتہ جمعے بخل اور سخاوت کی حدود پر بات چل رہی تھی کہ حقیقی سخاوت تو یہ ہے کہ جو بغیر کسی غرض کے کسی کو دے. کسی غرض کی وجہ سے کسی کو دینا وہ تو بدلہ ہے, مکافات ہے, یعنی بے لوس ہو کر بغیر کسی غرض کے اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے کسی کی مدد کرے اور اس پر نظر نہ ہو کہ اس کے بدلے اور صلے میں مجھے کیا ملے گا. ممکن ہے کہ کسی کے ساتھ بھلائی کی جائے وہاں سے برائی مل جائے, تو بھلائی کے بدلے بھلائی کی توقع نہیں رکھنی چاہیے بلکہ اس کا اجر, اس کا فائدہ, اس کا ثواب اللہ کو سونپ دینا چاہیے کہ میں نے جو بھلائی کی اللہ کے لیے کی, میرا جو ذاتی فعل تھا وہ میں نے کیا اللہ کو راضی کرنے کے لیے. اب اگر سامنے والا اس کی طرف سے کوئی برائی مل رہی ہے, کوئی شر مل رہا ہے, اس کا فعل ہے, وہ اپنے فعل کا اللہ کو جواب دے ہے. تو سخاوت وہی ہے کہ جو بغیر غرض کے ہو, اور یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے کہ اللہ جو مخلوق کو دیتا ہے, کسی مخلوق سے اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے, کوئی نفع نقصان نہیں ہے. آپ دیکھ لیں کہ اگر باپ بھی اولاد کو کچھ دیتا ہے تو باپ کی بھی نظر اس پر ہوتی ہے کہ چلو کل کوئی اولاد سہارا تو بنے گی, اولاد کسی کام تو آئے گی. یعنی باپ اور اولاد کا جو رشتہ ہے اتنا خلوص والا یہ رشتہ ہے, لیکن اس میں بھی کہیں نہ کہیں غرض وابستہ ہو جاتی ہے. لیکن اللہ اور بندے کے درمیان جو ایک تعلق ہے وہ بالکل بغیر کسی غرض کے ہے کہ بندے کی غرض تو اللہ سے وابستہ ہے, اللہ کا محتاج ہے, اللہ نے اس کو پیدا کیا ہے, اس کی ساری حوائج اور ضروریات اللہ ہی سے وابستہ ہے. تو بندے کی غرض تو اپنے رب سے ہے, لیکن اللہ کی کوئی غرض بندے سے وابستہ نہیں ہے. تو اس لیے یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. اور جو اس طرح سے اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے, اللہ کی مخلوق پہ خرچ کرتا ہے کہ جس میں کسی عوض کی, کسی غرض پر نظر نہیں ہوتی, کسی عوض پر نظر نہیں ہوتی, تو اللہ تعالیٰ کو یہ ادا بندے کی بڑی پسند آتی ہے اور اللہ ایسے بندے پر بڑا مہربان ہوتا ہے. اب آگے یہ ہے کہ اگر انسان کے اندر کوئی بخل کی عادت ہے تو اس بخل کا دفعیہ کس طرح سے ہو, اس بخل کو دور کس طرح سے کیا جائے, کیونکہ بخل ایک ایسا مذموم رذیلہ ہے, ایک ایسی برائی ہے, ایسی خرابی ہے کہ جو انسان کو لوگوں سے بھی دور کر دیتی ہے, اللہ سے بھی دور کر دیتی ہے, جنت سے بھی دور کر دیتی ہے اور اسے جہنم کے قریب کر دیتی ہے. تو اب اس کا علاج, اس کا دفعیہ ضرور ہونا چاہیے, اللہ نہ کرے کہ بخل ہمارے اندر ہو. اور اگر کسی صورت میں وہ بخل موجود ہے تو پھر اس کا تدارک, اس کی تلافی ضرور کرنی چاہیے. تو فرماتے ہیں کہ بخل سے بھی علم و عمل کے ذریعے نجات ملتی ہے. علم کیا ہے؟ علم یہی ہے کہ بخل ایک برا رذیلہ ہے, اخلاقی رذیلہ میں سے ایک رذیلہ ہے, ایک برا خلق ہے جو انسان کے اندر نہیں ہونا چاہیے. یہ تو علم ہے. اور عمل کیا ہے؟ کہ وہ کون سا طریقہ ہو کہ جس کے ذریعے سے, جس عمل کو اختیار کرنے سے اس بخل سے نجات مل جائے. تو اول یہ سمجھ لینا ضروری ہے کہ بخل کن اسباب سے پیدا ہوتا ہے, اس کا سبب کیا ہے.
जब तक आदमी उस सबब को दूर ना करे वो मर्ज दूर नहीं होता। किसी भी मर्ज के इलाज के लिए, उसके इजाले के लिए आसान सा रास्ता यह है कि उसके सबब को ढूंढा जाए, इसका सबब क्या है, और जब सबब मालूम हो जाए सबब का इलाज कर दे, मर्ज का इलाज हो जाएगा। तो ये देखना चाहिए कि बुखल किन असबाब से पैदा होता है। बगैर असल सबब मालूम हुए इसका दफ़ईया नामुमकिन है। जब तक कि सबब को इंसान दूर न करे उस वक़्त तक इसका इलाज नहीं हो सकता। सबसे बड़ी वजह बुखल की ख्वाहिशात दुनिया है, दुनिया को जमा करना, और जितनी जमा करता है फिर हिर्स पूरी नहीं होती, फिर और जमा करना, फिर और जमा करना, तो सारी जिंदगी इसी काम में गुजर जाती है। फिर उस माल से इतनी मोहब्बत हो जाती है, उस दुनिया से इतनी मोहब्बत हो जाती है कि फिर उसमें खर्च करते हुए भी दिल दुखता है, किसी को देते हुए भी दिल दुखता है, बस चाहता है किसी तरह जमा रहे, कम ना हो, कम ना हो। तो ये बुखल है। अरे भाई, अल्लाह जो तुझे दे रहा है, अल्लाह इसीलिए दे रहा है कि इससे अल्लाह की मखलूक को भी तो फायदा पहुंचा, इससे अपनी बीवी बच्चों को फायदा पहुंचा, इस माल के हक को अदा कर, अपनी जात पर भी खर्च कर, अपने अहल खाना पर खर्च कर, और जहां कोई ऐसा अल्लाह का बंदा मुस्तहिक नजर आए, जरूरतमंद हाजतमंद नजर आए, उस पर भी ये माल खर्च कर। और ये खर्च करना ये कोई माल को घटाता नहीं है, ये तो इंसान का बुखल होता है जो उसे इस फिक्र में डाल देता है कि जी अगर मैंने खर्च किया तो मेरा तो माल कम हो जाएगा, 1 लाख में से 5 हजार अगर खर्च कर दिए तो 95 हजार रह जाएंगे। इसलिए इस पशेमानी को अपने अंदर से निकालना चाहिए। अली हिजवीरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया ना, दाता गंज बख्श इन्हें कहते हैं, कि ये पशेमानी सखावत को खा जाती है। पशेमानी अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दिया, आप पछता रहा है कि अरे अगर ना खर्च करता तो इतने और मेरे पास होते। तो ये पछतावा जो है ना, पशेमानी, उसकी सखावत को खा जाती है, वो तो सखावत जाया हो जाती है। तो उस चीज को जिससे इंसान को मोहब्बत है, जिसकी चाहत उसके अंदर मौजूद है, उसको अपने से जुदा करना। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, कि तुम उस वक्त तक खैर कसीर हासिल नहीं कर सकते जब तक कि अपनी पसंदीदा चीज को अल्लाह के रास्ते में खर्च ना कर दो। अब इंसान सोच ले उसको क्या, किस चीज से मोहब्बत है, तो जिस चीज से मोहब्बत है उस चीज को अपने से जुदा करना चाहिए, दूसरों तक उसे पहुंचाना चाहिए, ताकि जब मौत का वक्त आए ऐसा ना हो कि दुनिया की उस चीज की मोहब्बत इतनी गालिब हो कि मौत से खौफ और डर आने लगे, तो बड़े नुकसान की बात है। मौत तो एक ऐसी चीज है कि जो इंसान को अल्लाह से मिलाने वाली है, दोस्त की मुलाकात दोस्त से हो जाती है। अलमौत जिसरुन यूसलुल हबीब इलल हबीब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मौत तो एक पुल है, एक रास्ता है, कि इसके जरिए बंदा दोस्त अपने दोस्त के पास पहुंच जाता है, अपने दोस्त से मुलाकात हो जाती है। तो मौत तो डरने की चीज नहीं है, लेकिन जिसके दिल में दुनिया बसी हुई है, दुनिया का साजो सामान, दुनिया का कारोबार, दुनिया के बखेड़े, जिसके दिल में ये बसे हुए हैं, वो मौत से घबराता है, उसे वहशत होती है। तो सबसे बड़ी वजह बुखल की ख्वाहिशात दुनिया है, ख्वाहिशात दुनिया, और इस ख्वाहिशात की कोई इंतहा नहीं है कि कहीं पर जाकर इंसान ये सोचे कि ख्वाहिश कहीं रुक जाएगी, कहीं थम जाएगी, नहीं, यही ख्वाहिश होती है, अच्छा ये काम कर लो फिर आगे नहीं करेंगे। लेकिन जब उस ख्वाहिश को पूरा करता है, आगे एक नई ख्वाहिश जन्म ले लेती है, फिर आगे एक नई ख्वाहिश जन्म ले लेती है, और हर ख्वाहिश एक नई ख्वाहिश को जन्म देती है, और एक ना खत्म होने वाला सिलसिला ख्वाहिशात का चलता रहता है, और इंसान उसी चक्कर के अंदर फंसा रहता है। जैसे कोलू का बेल है ना, कि जहां से चक्कर शुरू होता है वहीं खत्म होता है, उसी दायरे में घूमता रहता है। वो समझता है कि शायद पता नहीं कितना सफर मेरा तय हो रहा है, उसका कोई भी सफर तय नहीं हो रहा, वो तो उसी दायरे के अंदर घूम रहा है। ऐसे ही दुनिया का तालिब है कि उसी चक्कर में फंसा हुआ है, ये सोचता है कि ख्वाहिशात ये पूरी हो जाए तो सब ठीक हो जाएगा, नहीं, आगे नई ख्वाहिश पैदा हो जाती है। हजारों ख्वाहिश है ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा मगर फिर भी कम निकले। हजरत अली करम अल्लाह वज फरमाते थे कि भाई जरूरियात तो फकीरों की भी पूरी हो जाती है, जरूरियात तो फकीरों की भी पूरी हो जाती हैं, लेकिन ख्वाहिशात बादशाहों की भी पूरी नहीं होती। इसलिए जिंदगी को आसान बनाने का नुस्खा भी यही है, तरीका भी यही है।
और परेशानियों से बचने का तिरयाक भी यही है कि जिंदगी में ख्वाहिशात को कम किया जाए। जितनी ख्वाहिशात कम होंगी जिंदगी के अंदर सुकून होगा, ठहराव होगा, और जितनी ख्वाहिशात बढ़ती चली जाएंगी जिंदगी में परेशानी बढ़ती चली जाएगी। तो अपनी ख्वाहिशात को घटाना चाहिए। यही वजह है कि दुनिया में अल्लाह वाले इसी दुनिया में रहते हैं, लेकिन दिल बड़े इत्मीनान और सुकून की हालत में होता है। वजह क्या होती है? कोई लंबे लंबे मंसूबे नहीं होते, लंबी लंबी ख्वाहिशात नहीं होती, इसलिए कोई अपनी तजवीज़ नहीं होती जो मिन जानिब अल्लाह पेश आ जा रही है। तो यही वजह है कि जब बड़ी बड़ी ख्वाहिशात नहीं होती जिंदगी में सुकून होता है, इत्मीनान होता है। अगर ख्वाहिशात इंसान की बढ़ने लगती है तो नतीजा ये होता है कि हिर्स और हवस बढ़ने लगती है, फिर उस हिर्स और हवस के पीछे इंसान दौड़ने लगता है, और हिर्स और हवस के पीछे जब दौड़ता है तो फिर उसकी ये दौड़ जो है ना अल्लाह के मुखालिफ सम्त में होती है। एक सम्त है जो अल्लाह की तरफ जाने वाली, एक सम्त है ख्वाहिशात की तरफ, तो अल्लाह से दूर होता चला जाता है। तो ये हिर्स और हवस उसे अल्लाह से दूर करने का जरिया बन जाती है। तो इसलिए ख्वाहिशात दुनिया को हमेशा घटाना चाहिए, और उसका आसान सा तरीका यह है कि इस दुनिया की ख्वाहिशात को अल्लाह की ख्वाहिशात के ताबे कर देना चाहिए। देखना चाहिए कि ख्वाहिश कैसी है, अगर इस ख्वाहिश पर अमल किया अल्लाह राजी होगा या नाराज होगा। अगर ये दिल कहता है कि अल्लाह नाराज होगा इस ख्वाहिश की तकमील से, अल्लाह नाराज होगा, छोड़ दे उस ख्वाहिश को, छोड़ दे, चाहे उसमें कितना ही नफा हो या कितना ही मजा हो। बाजे काम आदमी नफे के लिए करता है, बाजे मजे के लिए करता है, शहवत होती है ना, मजा मजा लेना। तो जब दिल ये कहता है कि अरे शाम से तो अल्लाह नाराज होगा, अब ऐसी ख्वाहिश को कुचल दे, उस पर पांव रख दे, उसके ऊपर पांव रख दे। जब ऐसी ख्वाहिशात को कुचलेगा, उस पर पांव रखेगा, अगला कदम इसका अल्लाह के पास होगा। अल्लाह के पास पहुंचना तो बहुत आसान है, अल्लाह के ताल्लुक को हासिल करना तो बहुत आसान है, रुकावट क्या है? कि ख्वाहिशात है, ख्वाहिशात है दुनिया। कि जब आदमी इन ख्वाहिशात को पामाल करता है, कुचलता है, पैरों तले रौन देता है, अगला कदम उसका अल्लाह के पास होता है। हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का वाकया मैंने बारहा सुनाया कि रात को अल्लाह से मुनाजात कर रहे हैं, और मुनाजात करते करते अल्लाह से दुआ की गई, या अल्लाह अपने कुर्ब का कोई आसान रास्ता, को नजदीक रास्ता बता दीजिए कि कौन सा ऐसा रास्ता है कि जिसके जरिए से आसानी के साथ आपका कुर्ब हासिल हो जाए, शॉर्टकट बता दीजिए आज की जबान में शॉर्टकट। तो इल्हाम हुआ, दा नफ्स का वताहाद, ए भाई अजीज अपने नफ्स को छोड़ दे, हमारे पास चला। नफ्स को छोड़ने का क्या मतलब? ख्वाहिशात को छोड़ दे, अरे एक कदम अपनी ख्वाहिशात पर रख दे, अगला कदम तो अल्लाह के पास होगा। तो अल्लाह और बंदे के दरमियान अगर कोई चीज रुकावट है, कोई चीज हिजाब है, वो ख्वाहिशात है। अब जितनी ज्यादा ख्वाहिशात है उतने ज्यादा हिजाबात है, उतनी ज्यादा दूरी है। उन ख्वाहिशात को पामाल करता चला जा, वो हिजाबात दूर होते चले जाएंगे, अल्लाह ताला का कुर्ब बढ़ता चला जाएगा। तो सबसे बड़ी वजह बुखल की ख्वाहिशात दुनिया है, दुनिया की ख्वाहिशात, एक ना खत्म होने वाला सिलसिला, ना थमने वाला सिलसिला। अब आज के जमाने में हर आदमी परेशानी का रोना रोता है, भाई क्यों परेशान है, परेशान क्यों है, उस परेशानी का सबब क्या है? क्योंकि बात यह आई कि जब तक उस सबब को दूर ना किया जाए परेशानी दूर नहीं होगी। तो ये जो इतनी परेशानी मुसल्लत है, आखिर उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यही है कि ख्वाहिशात बहुत ज्यादा है, ये भी हो, ये भी हो, ये भी हो, एक लंबी फहरिस्त है ख्वाहिशात की। और जाहिर है ऐसा होता नहीं कि हर ख्वाहिश पूरी हो जाए, ऐसा होता नहीं है। तो जब इंसान अपनी जानिब से कुछ तजवीज कर लेता है कि ऐसा ऐसा होना चाहिए, मेरी जिंदगी में मुझे ऐसा ऐसा प्रोटोकॉल मिलना चाहिए, ऐसी ऐसी इज्जत अफजाई होनी चाहिए, जहां मैं जाऊं लोग मुझे झुककर सलाम करें, मेरी बड़ी आओ भगत हो, बड़ी इज्जत और एहतराम की जगह पर बिठाया जाए,
मेरी बात को सुना जाए। अब ये सारी क्या चीजें हैं, ख्वाहिशात हैं, ये सारी क्या अपनी तजवीज है ना, ऐसा ऐसा हो, और ऐसा हो नहीं सकता, ऐसा नहीं हो सकता। तो ऐसा आदमी जब उसके खिलाफ कोई चीज देखेगा, अपनी तजवीज के खिलाफ, अपनी ख्वाहिश के खिलाफ, तो इसके दिल पर बड़ी चोट लगेगी, इसको बड़ी परेशानी होगी। अरे मैं तो सोचता था बड़ी इज्जत मिलनी चाहिए, बड़ा एहतराम होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, और यहां तो उल्टी रुसवाई हो गई, यहां तो बजाय नेक नामी के बदनामी हो गई। तो तकलीफ होगी, तो तकलीफ किस वजह से हुई? इस वजह से हुई कि इसके अंदर कुछ ख्वाहिश थी, कुछ तजवीज थी, कुछ चाहता था कि ऐसा ऐसा हो, ऐसा हो नहीं सकता, होगा वही जो अल्लाह चाहेगा। और जो अपने आप को अपने मौला के सपुर्द कर देता है, अपने अल्लाह के सपुर्द कर देता है, यानी अपनी तजवीज को फना कर देता है, फिर ऐसा आदमी दुनिया में बड़ी राहत के साथ रहता है। इब्राहिम इब्ने अदम रहमतुल्लाह अलैह एक मर्तबा कश्ती में सफर कर रहे थे, कुछ मन चले से नौजवान भी कश्ती के अंदर थे, उन्होंने देखा कि एक बूढ़ा बाबा बैठा है, चोले से साहब को धींगा मस्ती करते हैं, तो उन्हें तंग करना शुरू किया। अब कोई इधर से धक्का देता है तो वहां फेंक देता है, वहां से धक्का देते हैं तो यहां फेंक देते हैं, और ये है कि कुछ कह ही नहीं रहे, कुछ नहीं कह रहे। कितने बड़े शख्स इब्राहिम इब्ने अदम रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने बादशाहत को छोड़कर फकीरी इख्तियार की। नजर किस पर है कि ये नहीं कर रहे वो करवा रहे हैं, वो करवा रहे हैं, जब वो करवा रहे हैं तो मैं राजी हूं, मैं राजी हूं। लेकिन वही बात कि अल्लाह के वली के साथ अगर कोई खिलवाड़ करे, अल्लाह के वली को कोई सताए, मन आदाली वलीयन फकद आज़न्तुहु बिलहद, कि जो अल्लाह के वली के साथ अदावत रखे उसको सताए, अल्लाह कहता है मेरा उससे ऐलान जंग है। दो लोगों से अल्लाह का ऐलान जंग है, एक सूद का खाने वाला, सूद खाने वाला, सूद खिलाने वाला, सूदी काम करने वाला, अल्लाह का ऐलान जंग है। ये आदमी कभी पनप नहीं सकता, कभी नहीं पनप सकता, इसके मुकद्दर में बर्बादी लिखी है, ये बर्बादी का सौदागर है, ये बर्बादी का खरीदार है, क्योंकि ऐसे काम के अंदर ये पड़ा कि जिससे अल्लाह और उसके रसूल ने ऐलान जंग किया है। فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, अल्लाह कुरान में कहता है उससे ऐलान जंग है अल्लाह का, तो भला जिससे अल्लाह ऐलान जंग कर दे वो क्या पनप सकता है? उसके लिए तो जमीन पर कोई जाए पना हो सकती है? तो रहमत और बरकत उसके हिस्से में आ सकती है? ये तो महरूम है, और ये खुद अपने आप को महरूम करने वाला है, इसका कोई दुश्मन नहीं है, ये अपना दुश्मन आप बना हुआ है। तो सूद खाने वाला, खिलाने वाला, सूदी काम करने वाला, उससे अल्लाह का ऐलान जंग है। और दूसरे फरमाया जो अल्लाह के वली को सताए, अल्लाह के दोस्त को तकलीफ पहुंचाए, अल्लाह कहता उससे मेरा ऐलान जंग है, डरना चाहिए। इसलिए दुनिया में किसी से खिलवाड़ नहीं करनी चाहिए। लोग होते हैं ना, किसी को देखा कहते हैं पता नहीं कोई पागल है, कोई दीवाना है, कौन है, छेड़छाड़ शुरू कर दी, कोई आवाजें कसना शुरू कर दी, खेल बना लिया, सताना शुरू कर दिया। कभी ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि तुम उसका तमाशा बना रहे हो, कहीं अल्लाह तुम्हारा तमाशा ना बना दे। डरने का मुकाम है ना, मालूम उसका अल्लाह के नजदीक क्या मर्तबा है, किस मर्तबे का वो आदमी है, उसका अल्लाह के साथ क्या ताल्लुक है, हमें मालूम नहीं। क्योंकि ये तो एक दिल का राज है, और इस राज को कौन जानता है, अल्लाह जानता है या बंदा जानता है, किसी को दिल का राज मालूम नहीं है कि इसका अल्लाह के साथ क्या ताल्लुक है। तो डरना चाहिए, हर किसी से खिलवाड़ नहीं करनी चाहिए। तो आज कर रहा था कि इब्राहिम इब्ने अदम रहमतुल्लाह अलैह का उन्होंने फुटबॉल बना दिया, उधर से धक्का देते वहां फेंक देते, वहां से धक्का देते वहां फेंक देते, लेकिन वो है कि कहते कुछ नहीं है, राजी है। अल्लाह की तरफ से इल्हाम हुआ, इब्राहिम अगर कहो तो इन सबको गर्व कर दें दरिया में। कहा कि नहीं या अल्लाह मैं ये नहीं चाहता, या अल्लाह मैं ये नहीं चाहता, क्योंकि अल्लाह के वली से वो खेल कर रहे थे ना, खिलवाड़ कर रहे थे। तो इसलिए क्या था कि कोई ख्वाहिश नहीं थी, इसे बुरा भी नहीं लगा। कोई ख्वाहिश अगर होती कि इतनी इज्जत हो, इतना एहतराम हो, फिर अगर कुछ कहता तो बुरा भी लगता,
तो वहां तो अपने को सौंप रखा था और जिस हाल में मौला ने रखा उस हाल में राजी थे। यही वजह है कि उन्हें धक्के दिए जा रहे हैं, फुटबॉल बनाया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद बुरा नहीं लग रहा, जबान से कुछ नहीं कह रहे। तो इसलिए इन ख्वाहिशात को घटाना चाहिए, ख्वाहिशात को कम करना चाहिए, महदूद करना चाहिए। और उसका एक तरीका वही जो मैं अर्ज कर रहा हूं कि देख ले इस ख्वाहिश से अल्लाह राजी होगा या नाराज होगा। तो बहुत सी ख्वाहिशात तो इस वजह से खत्म हो जाएंगी कि हमारे अंदर बहुत सी ख्वाहिशात ऐसी होती हैं जो अल्लाह को नाराज करने वाली होती है, अपने नफ्स को खुश करने वाली होती है, जिसमें नफ्स की लज्जत और मजा तो होता है, जिसमें शैतानियत और शहवानियत तो होती है, लेकिन अल्लाह को नाराज करने वाली ख्वाहिशात होती हैं। तो अगर आदमी ये मुराकबा करे, ये सोचे कि अगर इस ख्वाहिश पर मैंने अमल किया अल्लाह राजी होगा या नाराज होगा, और दिल कहता है कि अल्लाह तो नाराज होगा, ये काम जो तू कर रहा है ये तो अपने नफ्स के मजे के लिए कर रहा है, अल्लाह के लिए नहीं कर रहा। और ये जांचना जरूर चाहिए कि मेरा कौल, मेरा फेल आखिर किस लिए है, अल्लाह के लिए है या अपने नफ्स के लिए है। क्योंकि मोमिन अपने नफ्स के लिए कोई काम नहीं करता, अपने नफ्स को खुश करने के लिए मोमिन काम नहीं करता, मोमिन जो भी काम करता है अपने अल्लाह को राजी करने के लिए करता है। आप देखें वाकयात में आता है ना कि हजरत अली करम अल्लाहु वज एक यहूदी के सीने पर सवार है और करीब है कि उसे ज़िबह कर दें, उसने कोई तौहीन की बात की इस्लाम के बारे में, उसने आपके चेहरे पर थूक दिया, उसे सीने पर सवार है, उसे ज़िबह करना चाहते हैं, उसने चेहरे पर थूक दिया, छोड़कर खड़े हो गए। पूछा जी आपने मुझे क्यों छोड़ दिया, अब तो मैं और ज्यादा इस बात का मुस्तहिक था कि मुझे ज़िबह जल्दी कर दिया जाता, आपने मुझे क्यों छोड़ दिया। कहा कि पहले जो तुझे ज़िबह कर रहा था वो अल्लाह के लिए कर रहा था, अब जब तूने मेरे चेहरे पर थूका तो मुझे गुस्सा आ गया, अब गुस्से में मैं तुझे ज़िबह करता अल्लाह के लिए ना होता, अपने गुस्से के लिए होता, अपने नफ्स के लिए होता। और मोमिन कोई काम अपने नफ्स के लिए नहीं किया करता, अल्लाह के लिए किया करता है। तो ख्वाहिशात को कम करने का एक तरीका यह भी है कि ये सोचना चाहिए कि इस ख्वाहिश का नतीजा क्या होगा, अल्लाह राजी होगा या नाराज होगा। और ये दिल है ना अंदर, ये जो सीने में दिल है, ये मुफ्ती है, ये सही फतवा देता है। अगर इससे काम लिया जाए ना, ये सही बात बताता है, वो सच्चाई अल्लाह ने इसकी फितरत के अंदर रखी है। वो तो हम अपने करतूतों से उस सच्चाई को बिगाड़ देते हैं, झूठ बोल बोल कर, धोखा दे देकर, बदआमालियां कर करके उस अंदर की सच्चाई को भी खोटा कर देते हैं, उस पर भी मैल कुचैल चढ़ा देते हैं। वरना ये दिल तो एक अल्लाह ने बड़ा साफ शफाफ बनाया है, मिसल आईने के बनाया है, ये दिल अंदर से कहता है ये बात गलत है, अल्लाह नाराज होगा। तो फिर जिससे अल्लाह नाराज होता हो, जिस काम से, जिस कौल और फेल से, फिर उसके करीब भी नहीं जाना चाहिए, चाहे कितना ही नफा हो और कितनी ही लज्जत और मजा हो, नहीं जाना चाहिए, अल्लाह को नाराज नहीं करना। यही तो मुकाबला है ना नफ्स से, ख्वाहिशात से, यही मुकाबला है और यही मुजाहिदा है, यही जिहाद है, यही जंग है। और ये हर आदमी ने अपनी लड़नी है, हर आदमी के अंदर ये कश्मकश मौजूद है कि नफ्स अंदर से ख्वाहिशात पैदा करता है, बरगलाता है, बहकाता है, अरे ये भी कर ले, अबे वो भी कर ले, उसको घूर ले, उसको तक ले, ये कर ले और वो कर ले, अंदर से नफ्स कहता है। तो इससे मुकालमा करना चाहिए, अल्लाह राजी होगा या नाराज होगा। तो जब इंसान उन ख्वाहिशात को छोड़ देगा जो अल्लाह को नाराज करने वाली है, तो बाकी क्या बचेगा, बाकी वही ख्वाहिशात रह जाएंगी जो अल्लाह को राजी करने वाली है। और वो ख्वाहिशात तो महमूद हैं, पसंदीदा हैं, मतलूब हैं, मकसूद हैं कि जिससे अल्लाह राजी होता हो। तो ये आसान सा रास्ता है। इसलिए पहली बात तो ये बयान फरमाते हैं कि सबसे बड़ी वजह बुखल की ख्वाहिशात दुनिया है। क्योंकि इलाज किसका करना, बुखल का इलाज करना है, बुखल अपने अंदर से दूर करना है, तंगी, ये दिल की तंगी जो है ना अंदर से, कि कहीं पर माल के खर्च करने में बुखल होता है, कहीं पर किसी की तारीफ करने के अंदर भी बुखल होता है,
कि अरे भाई अगर बीवी ने अच्छा खाना बनाया है तो तारीफ कर दो तो कौन सी हरज की बात है। तो बकील आदमी वहां भी तारीफ नहीं करता, यानी वहां तो माल खर्च नहीं हो रहा ना। फिर बकील ये भी एक बुखल होता है कि किसी के साथ खंदा पेशानी से ना मिलना, अच्छे चेहरे के साथ मुस्कुरा कर ना मिलना, ये भी बुखल है। किसी से प्यार और मोहब्बत को ना बांटना, ना बीवी से मोहब्बत, ना औलाद से मोहब्बत, ना माँ बाप से मोहब्बत, ये भी तो बुखल है ना। कि हर वक्त एक खुश मिजाज, खुश तबीयत, तो ये भी बुखल है। तो हर किस्म के बुखल का इलाज करना चाहिए, उसको दूर करना चाहिए। खाली यही नहीं कि इंसान माली एतबार से बुखल करता है, अरे अखलाक के एतबार से भी तो बुखल करता है ना। कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कैसे थे, ये भी सखावत में आता है। अच्छे अखलाक, अच्छा बर्ताव लोगों के साथ, ये भी सखावत है। और इसका अक्स क्या होगा, अगर उसके अक्स अगर मामला है तो वो क्या होगा, बुखल होगा। तो अच्छा बर्ताव, अच्छे अखलाक, नरम बर्ताव, ये भी सखावत है। इसलिए इस सखावत को इख्तियार करना चाहिए और इसका अक्स जो बुखल है उसको अपने अंदर से निकालना चाहिए। खंदा पेशानी से मिले, मुस्कुरा कर मिले, कोई एहसान कर दे उसको जजाक अल्लाह कहे। आज लोग जजाक अल्लाह कहते हुए झिझकते हैं। अरे भाई कोई भी इंसान को किसी से भी भलाई पहुंचती है फौरन शुक्रिया अदा करना चाहिए कि भाई अल्लाह आपको जजाए खैर दे। जजाक अल्लाह कहना चाहिए, शुक्रिया अदा करना चाहिए, आपने मेरा काम कर दिया, आपकी वजह से मेरी मुश्किल आसान हो गई, आपने मेरी मदद कर दी, कहना चाहिए। और अगर कोई अपनी जानिब से जर्रा बराबर भी किसी को तकलीफ पहुंच जाए फौरन माजरत भी करनी चाहिए। आज लोग शुक्र अदा करने में भी बुखल करते हैं, माजरत करने में भी बुखल करते हैं, ये भी तो बुखल है ना। कि किसी को कुछ कह दिया, किसी को तकलीफ पहुंचा दी, अजियत पहुंचा दी, और ये भी नहीं कहते भाई अल्लाह के लिए माफ कर देना। ये इतना सा ये बोल जबान पे नहीं आते। क्यों नहीं आते, तकब्बुर और बड़ाई अंदर है। इस तकब्बुर की वजह से जबान पर ये माजरत के अल्फाज नहीं आते। एक ऐसी अना है और वो अना का ऐसा पुजारी है कि समझता है कि अगर मैंने माफी मांगी मैं तो छोटा हो जाऊंगा, मेरी तो नाक कट जाएगी। तो ठीक है, तू अपनी नाक को संभाल कर रख, लेकिन कल कयामत के दिन देखना कि तेरे साथ क्या जिल्लत का बर्ताव होगा। कि दुनिया में अगर अल्लाह की मखलूक से अपने मामले को साफ ना किया, यहां पर सुलह ना की, यहां पर माफी ना मांगी, दरगुजर ना किया, कल कयामत के दिन फिर तेरी गर्दन नापी जाएगी, फिर वहां कैसे बचेगा। और यहां की रुसवाई तो कम दर्जे की रुसवाई है, वहां की रुसवाई बड़े दर्जे की रुसवाई है। इसलिए यहां पर अपने मामले को साफ करना चाहिए कि माजरत पेश करने में भी आज लोग बुखल बरतते हैं। जबान पर ये अल्फाज नहीं आते पे मेरी गलती है। क्यों नहीं गलती का इंसान इकरार करता, अगर गलती हुई है इकरार करना चाहिए, मेरी गलती है, मुझसे ये काम हुआ है। इतना तो हौसला होना चाहिए, इतने बुजदिल भी किस बात के, आदमी झूठ बोलता है। इसलिए छोटे छोटे बच्चों को ये बात सिखानी चाहिए, बच्चों को ये हौसला देना चाहिए कि अगर कोई गलती हो अपनी गलती को मान लो, अपनी गलती को छुपाओ मत, और उसको छुपाने के लिए झूठ मत बोलो। क्योंकि ये झूठ एक ऐसी आदत है कि जो बहुत सी खराबियों के अंदर इंसान को मुब्तला कर देती है। बच्चों को हौसला दो कि हमेशा सच बोलो, अपनी गलती का इकरार करो। ठीक है, गलती होती है इंसान से, और गलती को सीख कर इंसान आगे बढ़ता है। वो गलतियां इंसान के लिए तरक्की का रास्ता खोलती हैं। गलती करेगा तो सीखेगा, जब ही तो आगे बढ़ेगा। लेकिन इतना हौसला होना चाहिए कि अपनी गलती का इकरार कर ले, उस गलती को ना छुपाए। जिसके अंदर अपनी गलती को छुपाने की आदत होगी, ऐसा बच्चा जो है वो तरक्की नहीं कर सकेगा, नहीं कर सकेगा, और उसकी जिंदगी जो है वो इसी उलझन का शिकार रहेगी। बस वो बातों को बनाता रहेगा, छुपाता रहेगा, इसी के अंदर वो लगा रहेगा, इसी उधेड़बुन में जिंदगी गुजर जाएगी। तो ये एक जिंदगी में बच्चों की तरबियत का ये हिस्सा है। सच बोलने की आदत, गलती को कबूल करने की आदत, कोई छोटी सी भलाई करे उसे जजाक अल्लाह कहने की आदत, और अगर कोई ऐसी बात पेश आ जाए फौरन माजरत कि भाई अल्लाह के लिए मुझे माफ कर देना, इससे इंसान छोटा नहीं होता। फौरन माजरत करनी चाहिए और दरगुजर करना चाहिए। तो पहली चीज क्या है, ख्वाहिशात दुनिया जो बुखल का सबब बनती है, और दूसरी चीज उमर के मुताल्लिक मालूम होना, उमर जिंदगी।
कि इसकी उम्र कितनी है। ये भी एक धोखा है ना उम्र का, कि 80 साल वाला भी वो भी सोचता है कि अभी मेरी उम्र ही क्या है, 100 साल वाला भी कहता है कि अभी मेरी उम्र ही क्या है। हालांकि उसको नजर आता है कि अब तो कब्र का गढ़ा करीब है, लेकिन उसके बावजूद उम्र के मामले में इंसान धोखे के अंदर मुब्तला है। और हदीस में भी आता है कि इंसान तो बूढ़ा होता जाता है और दो ख्वाहिशात उसके अंदर जवान होती जाती है। खुद तो बूढ़ा हो रहा है लेकिन दो ख्वाहिशात है कि वो जवान हो रही है। एक फरमाया कि माल की ख्वाहिश, जितना भी मिल जाए, कहता अभी तो कुछ भी नहीं है, अभी तो कुछ भी नहीं है। और दूसरे फरमाया कि ज्यादा जिंदा रहने की ख्वाहिश, लंबी उम्र की ख्वाहिश, कि 100 साल की उम्र है, कहता 100 साल और मिल जाए। तो ये दो चीजें ऐसी हैं, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये दो चीजें जो दो हिरसे हैं, ये इंसान बूढ़ा होता जाता है, ये हिरसे जवान होती जाती है, यानी हिरस कभी खत्म नहीं होती। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछा गया कि अच्छा इंसान कौन है और बुरा इंसान कौन है, तो आपने फरमाया कि ऐसा मोमिन, ऐसा ईमान वाला बंदा कि जिसकी उम्र लंबी हो और नेकियों के साथ हो, ये तो अच्छा इंसान है। उम्र लंबी हो और नेकियों के साथ हो, इसीलिए मना किया गया कि आदमी मौत की तमन्ना ना करे, क्योंकि जितनी उम्र ज्यादा होगी उतनी नेकियां भी ज्यादा होंगी, तो मौत की तमन्ना ना करे, जब आनी होगी आ जाएगी। लेकिन आज जो जिंदगी हासिल है, जिंदगी का सरमाया हासिल है, अरे इसको खर्च करके कुछ नेकियां जमा कर ले, कल ये नेकियां काम आएंगी। तो फरमाया कि जिसकी उम्र लंबी हो और नेकियों के साथ हो, ये अच्छा मोमिन है, अच्छा ईमान वाला है। और दूसरे फरमाया कि उम्र तो लंबी हो लेकिन वो बगैर नेकियों के हो, वो गुनाह के साथ हो, ये बुरा आदमी है। तो दूसरी चीज क्या है, इंसान को गफलत में डालने वाली उसकी उम्र है, ये धोखे में डालती है। और जब इंसान लंबी उम्र का ख्वाब देखता है तो उसकी ख्वाहिशात भी बढ़ती है, फिर अगर वो कुछ जमा करता है तो उसे महफूज भी करना चाहता है, कि जमा करके कहता है कि इसे खर्च ना करो, अगर खर्च किया तो फिर दोबारा कहां से आएगा। तो फरमाते हैं कि दूसरे उम्र के मुतालिक मालूम होना कि इसकी उम्र कितनी है, अगर वो ये समझ ले कि उम्र बहुत कम है तो बुखल ना रह सकेगा। अगर ये समझ ले कि भाई बहुत थोड़ी उम्र है, अब जो कुछ करना है वो कर ले। और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहां तक हमें फरमाया, एक एक बात आपने खोल खोल कर बयान फरमाई, फरमाया कि भाई जो भी अमल करो उसे जिंदगी का आखिरी अमल समझ के करो। अगर नमाज पढ़ रहे हो तो ऐसे पढ़ो जैसे जिंदगी की आखिरी नमाज हो। कोई नेकी कर रहे हो, ये समझ कर करो कि जिंदगी की आखिरी नेकी है, इसके बाद शायद मुझे मौका ना मिले। अगर सुबह हो तो शाम की उम्मीद ना करो, शाम हो तो सुबह की उम्मीद ना करो। यानी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं। इसी तरह आपने जिंदगी के बारे में, आज तो हमारी कैफियत है जिंदगी के बारे में बड़े लंबे लंबे ख्वाब देखते हैं, लंबी लंबी उम्मीदें, लंबे लंबे मंसूबे बनाते हैं। आपने एक सहाबी से पूछा कि जिंदगी के बारे में क्या ख्याल है, क्या सोचते हो जिंदगी के बारे में। उन्होंने कहा जी जब सुबह होती है तो शाम की उम्मीद नहीं होती, और जब शाम होती है तो सुबह की उम्मीद नहीं होती। दूसरे सहाबी से पूछा कि तुम जिंदगी के बारे में क्या सोचते हो, तुम्हारी क्या राय है। उन्होंने कहा जब मैं 4 रकत नमाज की नियत बांधता हूं तो मुझे ये उम्मीद नहीं होती कि 4 रकत पूरी कर सकूंगा या नहीं कर सकूंगा। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ये तो तुम्हारी कैफियत है, मेरी कैफियत ये है कि जब मैं नमाज का सलाम दाएं तरफ फेरता हूं तो मुझे उम्मीद नहीं होती कि नमाज का सलाम बाएं तरफ फेर सकूंगा या नहीं फेर सकूंगा। तो ये सारी खराबी किस चीज की है, ये ख्वाहिशात दुनिया की वजह से और लंबी उम्र की वजह से, अल्लाह से गाफिल होने की वजह से, फिक्र आखरत दिल में न होने की वजह से। हकीम उल उम्मत हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक वाकया बयान किया कि एक बादशाह था, एक अल्लाह वालों के पास आया करता था, देखता था कि वो अल्लाह वाले एक गोली रोजाना खाते हैं,
एक गोली रोज खाते हैं। तो बादशाह के दिल में बड़ा इश्काल हुआ कि भाई ये गोली खाते हैं तो क्या करते होंगे, इनके कोई बीवी बच्चे तो है नहीं, तो ये क्या करते होंगे। तो अल्लाह वालों को कश्फ हो गया कि बादशाह के दिल में इश्काल पैदा हो रहा है। अगली दफा जब वो बादशाह आया तो कहा कि बादशाह सलामत ये जरा गोली ले जाओ, ये गोली खा लेना, क्योंकि आपको कामकाज भी बहुत करना पड़ता है, थक जाते होगे तो ये गोली ये खा लेना। अब वो एक गोली जो बादशाह ने खाई तो ऐसा हैजान पैदा हुआ, ऐसा इंतशार पैदा हुआ कि सब बीवियां बांदियां सबसे पारे हुआ लेकिन हैजान ही कम ना हुआ। अब उसके दिल में और ज्यादा ख्याल पैदा हो गया, ख्याल हुआ कि अरे एक गोली खाकर तो मेरा ये हाल हुआ, ये तो रोज खाते, तो ये क्या करते होंगे, ये कहां जाते होंगे। अब और ज्यादा बादशाह जो है वो उसको ये फिक्र हुई, तो उन अल्लाह वालों को मुनकशिफ हो गया। अगली दफा जब बादशाह आया तो उन अल्लाह वालों ने कहा कि बादशाह सलामत लगता यूं है कि 40 दिन के बाद आपका इंतकाल हो जाएगा, 40 दिन के बाद आपका इंतकाल हो जाएगा, अब जो कुछ करना है वो कर लो। तो समझता था कि ये अल्लाह वाले हैं। अब उसके दिल में डर और खौफ पैदा हो गया कि भाई अब कुछ अल्लाह अल्लाह कर लो, अल्लाह को याद कर लो और अपनी हुकूमत के कामों को निपटा लो। तो बादशाह फिक्रमंद हुआ, जाने लगा तो कहा ठहरो, ये 40 गोलियां भी ले जाओ और ये एक गोली रोज खाते रहना। अब बादशाह पहुंचा, रोज एक गोली खाता है और अपनी हुकूमत के कामों को भी निपटाता है, अल्लाह अल्लाह भी करता है। अब हसीन और जमील बीवियां भी मौजूद हैं, बांदियां भी मौजूद हैं, लेकिन किसी की तरफ निगाह उठाकर भी नहीं देखता। 40 दिन गुजर गए, 40 दिन के बाद वो उन अल्लाह वालों के पास पहुंचा और जाकर कहा कि जी 40 दिन तो गुजर गए लेकिन मैं तो मरा नहीं। तो कहा कि भाई 40 दिन में किया क्या। कहा जी अपने हुकूमत के काम निपटाता रहा, मैं अल्लाह अल्लाह भी करता रहा। और पूछा कि और वो जो गोली दी थी, गोली भी खाई थी या नहीं खाई थी। कहा कि हाँ गोली भी खाई थी, रोज खाता था। तो फिर उस गोली खाने के बाद किसी बीवी की तरफ गए या नहीं गए। कहा जी लाहौल वाला कुव्वता इल्ला बिल्ला, किसी की तरफ तो मैलान ही नहीं हुआ। अब बादशाह के इश्काल का जवाब दिया अल्लाह वालों ने, कहा कि देखो तुम्हारे पास तो 40 दिन की मोहलत थी, 40 दिन की मोहलत थी और उसमें तुम्हारा ये हाल हुआ कि चारों तरफ बीवियां बांदियां मौजूद हैं लेकिन किसी की तरफ ध्यान ही नहीं जाता, और यहां तो चार एक लम्हे का पता नहीं है, एक लम्हे का पता नहीं कि अगले लम्हे क्या हो जाए। तो जो आदमी अपनी उम्र के बारे में ये सोचेगा कि ना मालूम अगले लम्हे क्या हो जाए, फिर मौत के लिए तैयारी करेगा, फिर दुनिया से उसका दिल ठंडा होगा, फिर वो दुनिया की तरफ उसके मैलानात नहीं होंगे, ख्वाहिशात नहीं होंगी। तो दूसरी चीज जो है वो लंबी उम्र की तमन्ना है, और उस लंबी उम्र के अंदर फिर माल और दौलत को जमा करना और उसे जमा करके खर्च ना करना, ये भी एक बुखल का सबब है। और बाकी आगे बातें बयान फरमाई कि इंशाल्लाह आइंदा जुमे अर्ज की जाएंगी। अल्लाह ताला हमारे अंदर सखावत पैदा फरमाए और बुखल से अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आखिरतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر
اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا واحفظ قلوبنا ونفر قلوبنا ويسر أمورنا وحسن مرادنا وتمم تقصيرنا. اللهم نجنا مما نخاف يا حفي الألطاف. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألت منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم. آمين برحمتك يا أرحم.